वेलकम टू आवर चैनल गाइस। तो आज हम बनाएंगे सूजी से बना हुआ पिज़्ज़ा। उस पिज़्ज़ा में हम वही चीज़ डालेंगे जो हमें घर पे मिल जाती हैं और ये पिज़्ज़ा बहुत अच्छा बनेगा और बाहर जैसे पिज़्ज़ा मिलता है वही बनेगा। उसके लिए लेंगे 1 कप गुनगुना दूध, उसमें डालेंगे 1 चम्मच यीस्ट। यीस्ट डालने के बाद उसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और 5 मिनट के लिए फूलने के लिए रख देना है। जब वो फूल जाए अच्छी तरीके से, इसी तरीके से फूल जाए तो उसमें हम डालेंगे 2 चम्मच घी और अपने स्वाद अनुसार नमक। नमक डालने के बाद फिर हम लेंगे 2 कप सूजी। फिर सूजी को हम उसी पेस्ट में मिला देंगे। फिर अच्छे से उसे मिक्स करना है, अच्छे से गूंथना है, मिक्स करना है और उसे एक आटे के डो जैसे ही गूंद के बना देना है, एकदम सॉफ्ट बना देना है। गूंदते रहना है और अच्छे से मिक्स करना है। फिर में जब मिक्स हो जाए तब हम इसमें लगाएंगे 2 चम्मच घी और उसे अच्छे से स्ट्रेच करना है अपने शेल्फ़ पे, अच्छे से पटक पटक के स्ट्रेच करना है। जितना फिर 2 मिनट तक हमें इसे स्ट्रेच करना है, मैक्सिमम 2-3 मिनट तक। और जितना अच्छे से आप स्ट्रेच करेंगे इसे उतना अच्छा ये इसका बेस बनेगा और अच्छे से फूलेगा। उसे अच्छे से पटक पटक के करना है। हमारा डो थोड़ा सा हार्ड था तो इसलिए हमें थोड़ा गुनगुना पानी ऐड करा है इसमें, और हमने गुनगुना पानी ऐड करके उसे अच्छे से फिर से स्ट्रेच करना है, पटक पटक के गूंदना है। हमारा डो ना ही ज़्यादा सॉफ्ट होना चाहिए ना ही ज़्यादा टाइट होना चाहिए, तभी अच्छा बनेगा। और जब ये हो जाए तो उसमें हमें एक चम्मच घी लगाना है और जिस कंटेनर पर हम इसे रख रहे हैं फूलने के लिए उसमें भी घी लगा के उसे 1 घंटे तक रख देना है फूलने के लिए। उसके बाद हमें बनाना है पिज़्ज़ा सॉस। उसके लिए हमें चाहिए 2 पैकेट मैगी मसाला और हम लेंगे 5 बड़े चम्मच टमाटो केचप। ये डालने के बाद हम लेंगे चिली फ्लेक्स और फिर हम लेंगे ऑरिगेनो। ये डालने के बाद हम लेंगे 4 कद्दूकस करे हुए लहसुन और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब मिक्स हो जाए ये, उसके बाद हमने अपनी प्लेट लेंगे। प्लेट पे हमने पहले तेल लगाया है, उसके बाद बटर पेपर को कट करके फिर उस पर तेल लगाया है। और देखिए हमारा आटा कितना अच्छे से फूल गया है। 1 घंटे बाद हमने सब्जियां भी काट के तैयार कर ली हैं और पनीर काट के भी तैयार कर लिया है। तो हम अपने आटे का 2 पीस करेंगे और उनमें से एक में थोड़ा सा घी लगा के अच्छे से कर लेंगे। और जो हमारी प्लेट तैयार हुई है तेल लगा के, उसमें हम इसे अच्छे से फैला देंगे, उंगलियों से पैट करके अच्छे से फैला देना है। जब वो फैल जाए तो हमें इसे काटा लेना है और हर जगह छेद कर देने हैं। हमें अपनी कढ़ाई चूल्हे पे लगा दी है गरम होने के लिए, और जब तक गरम होती है तब तक हम अपने पिज़्ज़ा के बेस पे लगाते हैं पिज़्ज़ा सॉस। और जो हमने सब्जियां काटी है वो मैंने काटी हैं टमाटर, प्याज, हरी प्याज, ये सब काटे के हम अच्छे से फैला के लगाएंगे। और मैंने आधी ब्रिक पनीर ली है, उसे अच्छे से छोटे छोटे पीसेस में काट लिया है और उसे भी हम लगा देंगे अलग अलग तरह। सब कुछ लगाने के बाद हम एंड में लगाएंगे चीज़। आप चीज़ को स्किप भी कर सकते हैं या फिर आप थोड़ा सा भी लगा सकते हैं, ज़्यादा भी लगा सकते हैं। चीज़ वीज़ सब कुछ लगाने के बाद हम इसे चढ़ा देंगे जब कढ़ाई हमारी गर्म हो जाएगी। कम से कम 30 या 35 मिनट तक इसे लगेगा बनने के लिए। हमने दूसरा पिज़्ज़ा भी तैयार कर लिया है और ये हमारा पिज़्ज़ा तैयार हो चुका है। तो हम इस पिज़्ज़ा को निकाल लेंगे। निकालने के बाद दूसरा चढ़ा के इसे ढक देंगे। फिर 30-35 मिनट और वेट करेंगे। और जो बन गया हमारा पिज़्ज़ा उसमें लगाएंगे हम चिली फ्लेक्स, ऑरिगेनो और हमारा पिज़्ज़ा तैयार है। और उसके बाद हमें कट करना है खाने के लिए, तो उसके लिए हम कट कर रहे हैं। हमने कटर यूज़ कर रहा है, आपके पास नहीं है तो आप चाकू यूज़ कर सकते हैं। कट करने के बाद हमारा टेस्टी यमी घर का बना हुआ सूजी का पिज़्ज़ा तैयार है। एकदम बाहर जैसे बना है, इसका बेस भी बहुत सॉफ्ट एंड फ्लफ़ी है। बच्चे भी बहुत पसंद कर रहे हैं पिज़्ज़ा को।